हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। और आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक न्यू प्रोडक्ट रिव्यू लेकर आई हूँ। आई होप आप सबको पसंद आएगी, आपके लिए यूज़फुल होगी। तो ये मुझे रिसीव हो गया है और ये मैंने अमेजन से लिया हुआ है, जो कि आप इसका फुल रिव्यू देखेंगे तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये है पायल, जो कि आप देख सकते हैं। इसका रिव्यू मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है और ये पायल मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। अगर आपको भी इस तरह के पायल पसंद हैं, जो कि आपके कलरफुल पायल होते हैं और आपको ज़्यादा पसंद है, तो आप इस तरह के पायल बाई कर सकती हैं, जो कि अमेजन से है। इसकी प्राइस जो है 497 रुपीज़ की है। 500 के अराउंड ये पायल है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है। और इसमें जो ग्रीन कलर के बिट्स लगे हुए हैं वो काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। तो इस तरह के पायल आप लोग किसी भी ड्रेस के साथ पहन सकती हैं, जो कि पहनने के बाद भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप लोग देख सकते हैं, मैंने पहन लिया है और ये पहनने के बाद कितने खूबसूरत लग रहे हैं। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसे पहनने के बाद भी इसका कलर ख़राब नहीं हो रहा था और ये पायल मुझे काफ़ी पसंद आई। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। चलिए फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय फ्रेंड्स।